नमस्कार साथियों। जो खांसी से बहुत ज़्यादा परेशान है, उनको बार-बार खांसी आ रही है और बहुत लंबे दिनों से खांसी चल रही है, तो क्या करें? ये आप हर्रा देख रहे हैं, हर्रा, ये जंगलों में बहुत ज़्यादा पाया जाता है। इसे आग में भून लें, भून के इसका बकला निकाल लें और थोड़ा-सा बकली मूढ़े में दबा लें और इसका धीरे-धीरे रस चूसते जाएँ। आप देखेंगे चूसते-चूसते खाँसी गायब हो जाएगी। तो क्या करना है, कम से कम आपको 3 से 4 दिन रेगुलर इसका सेवन करें, तो खाँसी पूरी तरह से खत्म हो जाती है।